दोस्तों आज हम लोग आए हैं वीडियोकॉन पे एसी जो है सर्विस करने के लिए और कैरियर का। ये देखिए इसकी मस्त जगह है। चलिए काम को शुरू करते हैं। फोन आया तो था, आप ना कर रहे हो बारह कर रहे। ये सर्विस शुरू करते हैं हम लोग। ये लो अभी नहीं कर रहा हूँ। तो दोस्तों अब लोग अभी आए हैं साहू अंकल के यहाँ सर्विस करने के लिए, विंडो एसी के लिए। तो ये देखिए हम आपको दिखाना चाह रहे हैं एक चीज कि पहले का जो एसी रहता था उसका कॉइल वगैरह देखने कितना मोटा रहता था, और ये यहाँ पे देखिए ऐसा एक लोहे का वो लगा हुआ है। और अब जो है पूरा कंपनी ने इसको थर्माकोल कर दिया हुआ है कि यानी 5 से 10 साल में थर्माकोल गया सर्विस करने पे, लड़के लोग जैसे करते हैं, और एसी आपको बदलना ही पड़ेगा। लेकिन आज भी देखिए ये एसी हर जगह जो है बढ़िया फर्स्ट क्लास डबल कंडेंसर पे है एकदम, और कॉपर है, और मोटर वगैरह की हैवी पना आप देखिए है। तो चलिए शुरू करते हैं काम हम लोग। दोस्तों ये हम लोग की सर्विस हो चुकी है बढ़िया फर्स्ट क्लास एकदम। इसमें से देखिए आवाज जो आ रही थी वो भी कम हो चुकी है, और अपना एम्पियर लिए है 7.7। तो ये हम लोगों का ओके हो चुका है दोस्तों।